Hello everyone and welcome back to my channel. In today's video, I would be sharing part 2 of my Black Friday sale haul, and today's haul would be a Bath & Body Works haul. I'm a little embarrassed while sharing this video because I have a huge shopping addiction towards Bath & Body Works. As you must have seen by the thumbnail, I bought so many products from Bath & Body Works, and today I will be sharing each one of that with you. So I bought 4 of each kind, and I actually placed multiple orders because the offer on Bath & Body Works was buy 2 and get 2 free, which actually changed towards the end of the weekend, and it became that 40% or something for like Sunday and Monday, like Cyber Monday sale के लिए. It was flat 40% off, but when I ordered my stuff, it was buy 2 and get 2 free. So usually what happens in such sort of sales, सस्ते वाले दो products होते हैं, वो आपके free हो जाते हैं, and you are charged महंगे वाले products के लिए. So I made it a point कि मैं similar price range के ही products order करूं, ताकि मैं इस sale का maximum benefit ले पाऊं, और मुझे almost हर product जो है, वो 50% discount की deal पे मिल जाए. So that is the reason why I placed multiple orders. I placed 2 orders on Bath & Body Works official website, and I placed, I guess, 2 or 3 orders on Nykaa's website. So in today's video, I would be sharing each and every product that I bought with you. I have 4 of each line. I have 4 hand washes. I have 4 body washes or 4 shower gels and like 4 hand creams. Everything I have is like in number 4 because they were on discount of buy 2 and get 2 free. I have everything with me right here, which I don't think you'll be able to see, but I'll just pick out each product from my right, and I would just start showing it to you. Okay, now as I didn't go to the store, I ordered everything online. I am not sure ki inki fragrance kaisi hai. I just read the description and watched some other YouTube videos just to make myself understand ki kaun sa fragrance kis tarike ka hoga, and so I am not sure ki isme se mujhe kaun se pasand aayenge kaun se nahi aayenge, but hopefully because I did my research before ordering, I am hoping ki mujhe ye sare products actually pasand aayenge. तो इनकी कौन सी की फ्रैग्रेंस किस तरीके की है वो मैं जैसे जैसे आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, मैं कहीं ना कहीं स्क्रीन पे आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी. स्टार्ट करते हैं सबसे पहले और इस हॉल के सबसे सस्ते प्रोडक्ट्स के साथ. तो जो पहला सेट ऑफ प्रोडक्ट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी वो है ये हैंड क्रीम्स. अब जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा था, मैंने हर चीज 4 के सेट्स में ली है, तो आई बॉट 4 ऑफ दीज हैंड क्रीम्स बिकॉज लाइक दे वर ऑन बाय 2 गेट 2 फ्री. इट्स सिंगल हैंड क्रीम रिटेल्स फॉर 399 रुपीज. सो I actually got like 4 hand creams for I guess 798 rupees. The 4 fragrances that I have are Golden Sunflower, Merry Christmas Cheer, which I guess is the new fragrance or the Christmas special fragrance. The 3rd one is Winter Candy Apple. अब ये वाला मैंने अपने पिछले Bath & Body Works के हॉल में भी शेयर किया था, and I have already told you कि मुझे ये वाला फ्रैग्रेंस कितना ज्यादा पसंद है. I did not buy any other thing इस वाले फ्रैग्रेंस में because I already have everything else in Winter Candy Apple. If you still haven't seen that haul, then I would be linking that in the description box down below. या फिर मैं ऊपर कहीं आई बटन में भी उसको लिंक कर दूंगी. The 4th fragrance I got is called Champagne Toast. अब I am not sure Champagne Toast नया fragrance है या it is an old one, because Champagne Toast was something which was selling really fast. Like I added Champagne Toast, not just the hand cream but like shower gel or body lotion भी मैंने Champagne Toast का add on किया था अपनी cart में, but it just went out of stock on Bath & Body Works official website. So these hand creams I ordered from Nykaa, and this Champagne Toast hand cream was available on Nykaa, and that is the reason I am holding it for you today. So yes, these are the 4 hand creams that I ordered from Bath & Body Works. Now coming to the second set of products that I ordered these smaller travel friendly size of body mist. Now I have a lot of variety of full size body mist from Bath & Body Works, and I usually smaller size versions nahi leti hun kyunki main store mein jaake unko smell karti hun aur फ्रैग्रेंस मुझे पसंद आती है मैं वही लेती हूँ. इनकी जो बॉटल्स होती हैं वो एक्चुअली बहुत बड़ी होती है, एंड दे आर नॉट वेरी ट्रैवल फ्रेंडली. अब ये वाली जो छोटी बॉटल्स होती हैं, फर्स्टली दे आर वेरी ट्रैवल फ्रेंडली, हम इसे कहीं भी आसानी से लेके जा सकते हैं. सेकेंडली बिकॉज मैं स्मेल नहीं कर पा रही थी
ऑनलाइन शॉपिंग करते वक्त ये कौन सा कैसा लगता है, इसलिए आई डिसाइडेड टू ऑर्डर लाइक द मिनी वंस ऑफ दीज. ये जो मिनी वंस हैं दे आर लाइक 88 ml और इनका जो रिटेल प्राइस है दैट इज 699 रुपीज ईच. सो अगेन आई बॉट 4 ऑफ देम. फ्रेग्रेंसेस मेरे पास हैं वो है वनीला बी नोएल. आई एम अज्यूमिंग ये थोड़ा क्रिसमस सेंट है. ये पर्टिकुलर फ्रेग्रेंस मेरे पास किसी भी और फॉर्म में बाथ एंड बॉडी वर्क्स का पहले नहीं है. सो यस आई गेस ये नया फ्रेग्रेंस है जिसके बारे में मुझे नहीं पता. आई जस्ट ट्राई दिस पर्टिकुलर वन बिकॉज इट्स लाइक वनीला. आई एम होपिंग दैट आई लाइक इट. आई जस्ट स्प्रे अ लिटिल बिट एंड ट्राई. इट इज नॉट अ वेरी स्ट्रॉन्गली स्मेलिंग वन. आई एम नॉट श्योर कि मैं इसे ठीक से कर रही हूँ या नहीं. आई जस्ट ट्राई इट अगेन. दिस इज अ वेरी सटल सॉर्ट ऑफ अ फ्रेग्रेंस और मुझे ये पसंद है. मतलब जिन लोगों को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस नहीं पसंद है उनके लिए दिस इज सच अ ब्यूटिफुल वन. जो अगला फ्रेग्रेंस मेरे पास है दैट इज कॉल्ड वन इन अ मिलियन और इस तरीके की पैकेजिंग में आता है. मुझे इसकी पैकेजिंग समहाउ बहुत क्लासी और बहुत सटल लगी. एंड अगेन मैंने क्योंकि ये ट्राई नहीं किया आई जस्ट ट्राई स्निफिंग इट. दूसरे हाथ पे ट्राई करती हूँ या इनफैक्ट आई गेस इसके कैप में ही ट्राई करना बेहतर है. दिस इज गुड. ये बहुत फ्रेश स्मेल कर रहा है और आई एम रियली एक्साइटेड एक्चुअली टू ट्राई ऑल ऑफ देम. मेरे पास जितने भी चार फ्रेग्रेंसेज मैंने लिए हैं ये मेरे पास पहले नहीं है. इनमें से कोई भी फ्रेग्रेंस मेरे पास आई जस्ट टेस्टेड सम ऑफ इट एंड इट इज नॉट अ गुड आइडिया टू टेस्ट दीज. आई शुड हैव बीन अ लिटिल मोर केयरफुल अबाउट दिस. द थर्ड वन आई हैव इज कॉल्ड विंटर पेपर ट्विस्ट. एंड मैंने जैसे कि मैंने आपसे कहा था आई रिसर्च्ड अ लिटिल बिट बिफोर बाइंग दीज क्योंकि मुझे इनके फ्रेग्रेंसेस के बारे में पता नहीं था. सो दिस वॉज समथिंग जो कि लोगों के फेवरेट्स का पार्ट था इसलिए आई ऑर्डर दिस. प्लस इट्स इन अ पिंक पैकेजिंग एंड इट लुक रियली क्यूट सो आई ऑर्डर दिस वन. द फोर्थ वन आई हैव इज कॉल्ड एट द बीच एंड नाम से लाइक आई एम अज्यूमिंग दैट इट वुड बी लाइक अ वेरी बीची एंड very fresh sort of a fragrance. Yes, it does feel very fresh and very like beachy sort. मुझे बहुत ज़्यादा knowledge नहीं है perfumes के बारे में तो इनके exact notes क्या हैं वो मैं describe नहीं कर सकती हूँ. But जैसे मैंने आपसे कहा था मैं उसे screen पे कहीं ना कहीं share कर दूँगी. Now these were the four body mists that I ordered. Now coming to the next set of products. Next I have are these body lotions from Bath & Body Works. And ये भी मैंने बाकियों की तरह चार के सेट में ही खरीदे हैं. Now I usually do not buy body lotions from Bath & Body Works. मैं usually the body shop के body butters use करती हूँ. But इस बार they were not on a very good deal. Like they were on a 20% discount. But these particular ones were on like 50% discount. And मुझे ये बेहतर deal लगी. Plus, I am obsessed over Bath & Body Works and that is the reason कि मैंने ये चार खरीदे. तो जो पहला जो इस वक्त मैं आपको दिखा रही हूँ वो है गिंगम. और गिंगम फ्रेग्रेंस मैंने पहले स्मेल किया हुआ है. ये पुराना फ्रेग्रेंस है और इसका मेरे पास जहाँ तक मुझे याद है हैंड सैनिटाइजर अवेलेबल है. और मेरे हस्बैंड को भी ये पर्टिकुलर फ्रेग्रेंस बहुत ज़्यादा पसंद है इसलिए ये जो पहला बॉडी लोशन मैंने लिया है ये है इन द फ्रेग्रेंस गिंगम. जो दूसरा वाला है वो कुछ इस तरीके का दिखता है और इसका जो नाम है इट इज कॉल्ड ब्लैक चेरी मेरलॉट. मुझे इनमें से अगेन मैंने कोई भी स्मेल नहीं किया हुआ है तो आई एम जस्ट होपिंग कि मुझे ये सारे पसंद आएंगे. एंड क्योंकि अब ये 24 आवर्स वाले लोशन हैं और ये इनके जो फ्रेग्रेंसेस होती हैं ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग होती है तो अगर कोई ऐसा फ्रेग्रेंस हुआ जो मुझे पसंद नहीं है तो आई वोंट बी एबल टू यूज इट. सो आई एम जस्ट होपिंग कि मुझे ये पसंद आएगा. आई जस्ट ट्राई इट अ लिटिल बिट ऑन माई हैंड्स. ओप्स दिस वॉज हाउ लाइक द फर्स्ट पंप वॉज. इट्स वेरी सॉफ्ट. It's really soft and smooth. Body butters बहुत thick होते हैं and they work perfectly well for me during winters. So this is also good actually. It is good. It is a very again subtle sort of a fragrance. मुझे नहीं पता इसको describe कैसे करना है but my skin really feels soft and moisturized right now. Okay, I am super excited to try all of these now. The third fragrance I have is called Fresh Sparkling Snow and by the name I can already assume कि ये winter fragrance है because it is named Sparkling Snow. अब Delhi में यहाँ snow तो पड़ती नहीं है and obviously because of
द करेंट सिचुएशंस हम लोग कहीं बाहर जा भी नहीं सकते हैं, तो आई जस्ट सैटिस्फाई माई सेल्फ विद स्नो स्मेलिंग फ्रेगरेंसेज दिस विंटर सीजन. द फोर्थ एंड द फाइनल बॉडी लोशन दैट आई हैव इज कॉल्ड सॉल्ट वाटर ब्रीज, एंड ये कुछ इस तरीके का दिखता है. आई एम नॉट श्योर कि इसके सारे जो बॉडी लोशंस है वो वाइट टोन में ही है, मतलब इट इज़ नॉट अ बिग डील बॉडी लोशंस की वाइट कलर में है किसी और कलर के है, आई गेस सारे वाइट ही होते हैं, बट आई एम नॉट श्योर. बट या द पैकेजिंग इज ऑल्सो लाइक वेरी सिंपल लुकिंग. मैंने इस जितनी भी फ्रेगरेंसेज ली हैं इसमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो थोड़ा लाइक कलरफुल सा हो, जो कि मुझे एक्चुअली बाथ एंड बॉडी वर्क्स की पैकेजिंग के बारे में बहुत पसंद है. सो या दीज वर द फोर बॉडी लोशंस जो मैंने इस ब्लैक फ्राइडे सेल की डील में खरीदे थे. नाउ द नेक्स्ट सेट ऑफ प्रोडक्ट्स आर वेरी कलरफुल. बॉडी लोशंस जो थे वो बिल्कुल बोरिंग से कलर्स में थे, सो आई मेड श्योर कि ये जो शावर जेल्स मैं खरीदूँ ये सारे डिफरेंट कलर्स के हो. आई नो इट इज़ वेरी किडिश एंड मुझे फ्रेगरेंस के हिसाब से खरीदने चाहिए थे, बट आई एम समवन जो कि थोड़ा पैकेजिंग के साथ ज़्यादा अट्रैक्ट होता है, एंड दैट इज़ द रीज़न आई मेड श्योर कि जो चार शावर जेल्स मैं खरीदूँ ये सारे चार डिफरेंट कलर्स के हों, और ये कलर्स बहुत ही सुंदर और बहुत ही अट्रैक्टिव हैं. एंड ऑल्सो आई मेड श्योर कि इनमें से कोई भी फ्रेगरेंस रिपीट ना हुई हो, मतलब जो मैंने अभी तक आपको पहले फ्रेगरेंसेस शेयर की हैं ये उनसे different hai. So I just tried my best and bought these four. Now let me start by sharing the first one with you. The first shower gel I have is called Raspberry Sugar and this is how it looks. Now I have tried like shower gels baki companies ke bhi, Body Shop ka bhi try kiya hai, maine ye bhi kiya hai, maine Nykaa ka bhi kiya hai, maine bahut sare shower gels, I guess Nivea ka bhi hai, aur bahut sare maine aur shower gels try kiye hain, but to be completely honest ye jo Bath & Body Works ke jo shower gel hote hain in इनकी जो फ्रेगरेंस है इनको बीट नहीं कर सकता है कोई भी और ब्रांड एज फार एज आई हैव ट्राइड. इफ यू हैव ट्राइड समथिंग विच हैज अ स्ट्रॉन्गर फ्रेगरेंस या जिनकी फ्रेगरेंस ज़्यादा देर तक लास्ट करती है एज कम्पेयर टू दीज बाथ एंड बॉडी वर्क्स वन, देन डू लेट मी नो बिकॉज दीज आर रियली प्राइसियर वंस. सो आई वुड लव टू ट्राई समथिंग विच आर अ लिटिल बिट चीपर बट दे वर्क एज वेल एज द बाथ एंड बॉडी वर्क. सो इफ यू हैव एनी सजेशन फॉर मी देन प्लीज लीव अ कॉमेंट इन द कॉमेंट सेक्शन डाउन बिलो एंड आई वुड लव टू ट्राई अ सजेशन. ओके नाउ कमिंग टू द सेकेंड फ्रेगरेंस, दिस इज हाउ लाइक द बॉटल लुक्स लाइक एंड इट इज कॉल्ड स्नोई सिट्रस स्वर्ल, और ये ऑरेंज कलर का है और नाम से लगता है ये बहुत सिट्रसी फ्रेगरेंस है. सो आई एम नॉट श्योर कि वो सिट्रस वाला पार्ट मेरे लिए कैसे काम करेगा, लेकिन बिकॉज इट्स ऑरेंज एंड ऑरेंज इज माई फेवरेट कलर, मैं बिल्कुल इसको ट्राई करना चाहती थी. आई जस्ट स्निफ अ लिटिल बिट. इट स्मेल्स लाइक ऑरेंज कैंडी, मतलब बचपन में जो हम ऑरेंज कैंडी खाया करते थे तो ये बिल्कुल उसी की तरह स्मेल करता है. एंड नाउ आई एम ग्लैड दैट आई बॉट इट बिकॉज ऑफ द ऑरेंज कलर बिकॉज दिस पर्टिकुलर वन मेड मी नॉस्टैल्जिक. द थर्ड फ्रेगरेंस आई हैव इज कॉल्ड फ्रॉस्टेड कोकोनट स्नोबॉल. अब ये वाला पर्टिकुलर फ्रेगरेंस भी बहुत सारी जगहों पर मैंने देखा था, मे बी दिस इज ऑल्सो लाइक अ विंटर स्पेशल वन, प्लस इतने सुंदर से कलर में है, इट्स ब्लू, इट्स प्रिटी. I have actually not come across any Bath & Body Works fragrance जो मुझे पसंद ना आई हो. I mean there are some जो मुझे बहुत ज़्यादा strong लगती हैं, but there is not even a single fragrance which I can say that I hate. So yeah, I guess even if any of these would be really strong smelling and any of these would be कि मुझे पसंद नहीं आई है, but I can still like work with these. प्लस अगर मुझे कोई ऐसा होता है कि मुझे बिल्कुल ही पसंद नहीं आया, सो आई जस्ट पास इट ऑन टू माय हस्बैंड एंड ही विल बी हैप्पी टू यूज इट. द फोर्थ फ्रेगरेंस इन द शावर जेल आई हैव इज कॉल्ड मेरी चेरी चीयर एंड दिस इज नॉट द न्यू वन, आई जस्ट शो यू. दिस इज द हैंड क्रीम इन द सेम फ्रेगरेंस, सो आई दिस बोथ आर ट्विनिंग टुगेदर. दिस इज द ओनली वन जो शायद मैंने रिपीट किया है इसमें. I know it's a very long video and मैं already बहुत सारी चीज़ें share कर चुकी हूँ, but I still have two more categories to share with you. So if you are still watching this video, then I'm sure that you are also a Bath & Body Works fan just like me. So now coming to the second last category that I have to share with you, and they are the hand washes. These hand washes I ordered from Bath & Body Works official website, and these are also very colorful and very like good looking. I actually have a lot of hand washes from Bath & Body Works. I have tried a lot of hand washes from Bath & Body Works.
एंड दीज आर द फोर फ्रेग्रेंसेज जो मैंने पहले ट्राई नहीं किया था एंड दैट इज द रीजन अगेन आई बॉट दीज. इनमें से कुछ ऐसे हैं जो आई एम श्योर मेरे हस्बैंड को पसंद आएंगे बिकॉज ही ऑल्सो लाइक्स टू फील वेरी लग्जूरियस समटाइम्स एंड दीज हैंड वॉशेज मेक्स हिम फील लग्जूरियस. दीज हैंड वॉशेज रिटेल फॉर 699 रुपीज. आई अगेन ग्रैब्ड 50% डिस्काउंट ऑन दीज हैंड वॉशेज. सो द फर्स्ट वन इज कॉल्ड ब्लैक चेरी मेरलॉट एंड आई थिंक ये वाला आई जस्ट चेक. ओ यस, ये मैंने बॉडी लोशन में भी ये वाला फ्रेग्रेंस खरीदा है. सो आई हैव टू मोर प्रोडक्ट्स विच आर ट्विनिंग टुगेदर. सो या दिस द फर्स्ट वन इज ब्लैक चेरी मेरलॉट. द सेकेंड फ्रेग्रेंस आई हैव इज कॉल्ड आर्कटिक बेरी. इस तरीके की पैकेजिंग में आता है ये. द थर्ड वन विच आई स्पेसिफिकली बॉट फॉर माई हस्बैंड इज called Black Tide Night. This is a foaming hand wash and this is how it looks. I'm really hoping कि मेरे husband को ये पसंद आएगा because ये particular वाला मैंने उन्हीं के लिए खरीदा है. And the fourth and the final one that I have is called Champagne Toast. Again, this is a fragrance जो कि बहुत जल्दी से sell out हो रहा था. So I just saw this and just ordered it. So now finally we are towards the end of the video and all I have remaining in this video are the candles. You can see that I have four candles with me and ये सारी जो candles हैं I again searched online and read the description of each and every one so that I can know कि ये किस तरीके की smell करती हैं because obviously online मैंने smell नहीं कर पा रही थी. So now starting with the first one, ये जो पहली candle है this is called Cozy Cashmere. और ये इस तरीके की कुछ पैकेजिंग में आती है. ऑनेस्टली मैं कुछ बहुत ज़्यादा इसमें से स्मेल नहीं कर पा रही हूँ बट एज आई रेड ऑनलाइन दिस इज लाइक अ विंटर फ्रेग्रेंस और ये बहुत ही लाइक विंटरी सॉर्ट ऑफ अ फीलिंग देती है. सो या दैट इज द रीजन आई ऑर्डर्ड दिस वन. अच्छा बाय द वे दीज कैंडल्स रिटेल फॉर 22.99 रुपीज. दे डू बर्न फॉर अ गुड 40-45 डेज बट येस दे आर ऑन द प्राइजियर साइड एंड ट्रस्ट मी दे डू बर्न फुल्ली. मतलब ऐसा नहीं होता है कि ये सिर्फ जो तीन विक्स दी हुए हैं उन्हीं के अराउंड थोड़ा सा बर्न करे. दीज कैंडल्स डू बर्न लाइक कम्प्लीटली एंड दे एक्चुअली लास्ट फॉर ओवर अ मंथ. But because these are on the pricier side, I would recommend waiting for a sale like I did and then buying whatever you feel like buying. If you are not interested in buying like the 3-wick version of any candle, then these candles are actually also available in like a 1-wick version, which is a little smaller in size and I guess it retails for 14.99 rupees. So, un wali candles pe bhi same hi deal lagti hai, jo ki usually badi candles pe hoti hai. So, if you are interested in buying a candle but you do not want to spend that much money, so you can go for a 1-wick candle. Okay, now coming to the second one. The second candle I have is called Mahogany Balsam and this is how the packaging looks like. इस वाली fragrance से जो related fragrances हैं वो बहुत सारी available हैं but after reading the description, this is the one that I settled for. Now, these two candles look really similar to each other. Packaging इनकी बहुत similar है और ये वाली ये actually जो candles हैं ये winter special candles हैं जैसा कि मैंने description में देखा था. विंटर स्पेशल कैंडल्स हैं एंड दैट इज द रीजन इनकी जो पैकेजिंग है वो भी विंटर स्पेशल ही है. थोड़े डार्क कलर की पैकेजिंग है और लाइक थोड़ी लीव्स इन ऑल बनी है. वैसे ये जो फर्स्ट कैंडल है इसकी लीव्स बनी हुई है बिकॉज दिस इज कॉल्ड लीव्स और दिस इज हाउ द कैंडल लीव्स लुक लाइक. एंड द फोर्थ कैंडल दैट आई हैव इज कॉल्ड फ्लैनल. आई सॉ इन अ वीडियो, आई डोंट रिमेम्बर विच वीडियो आई सॉ इट इन बट आई व्हेन आई वाज सर्चिंग अबाउट द फ्रेग्रेंसेज पर्टिकुलर फ्रेग्रेंस टू बी सेड लाइक परफेक्ट इफ यू आर अ मैन. सो आई अगेन बॉट दिस पर्टिकुलर वन फॉर माई हस्बैंड. आई जस्ट होप दैट ही वुड लव दिस एज मच एज the person showing in the video liked it. It does actually smell very nice. This one does have a very strong smell and yes, that is what actually was mentioned in the video that this particular one and this mahogany balsam, these are very strong smelling fragrances. So even if you'll have a very big room, these would be the perfect one, especially for the winter season. So yeah, finally I am done with showing all of the products that I have from Bath & Body Works. I know that this was a humongous haul and I am honestly very ashamed of myself that I bought so many products, but in my defense I would say that I just bought them because they were on a discount, which is not actually a very good thing to do.
But yes, I would just go on a no buy for Bath and Body Works for the rest of the year, and I am pretty sure that these products would easily last me for the year. So if you are also just like me who goes crazy over good deals, then do let me know in the comment section down below. And if you like the video, then do not forget to give it a thumbs up. Also, if you haven't watched part one of the video, which is my Pink Friday sale haul, Nykaa's own version of Black Friday sale haul, then I would be linking it in the description box down below. And also, just to let you know that I am doing this in a 3-part series, and the third part of the series would be again something very similar to this. It would be a Black Friday sale haul, but it would be a curated Nykaa box. So if you are interested in that, then do subscribe to my channel and turn the notification bell on, so that whenever I upload the third part of my series, you get notified. Thank you so much for watching my video. Namaste.